तो हे व्हाट्सअप गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल राज टेक्जोन। गाइस मैं आपका दोस्त मुर्शिद राज वापस आ गया काइन मास्टर सीरीज की दूसरी वीडियो को लेकर। सो गाइस मैं आपको बताता चलूं कि मैंने पहली वीडियो में आपको बताया था काइन मास्टर के इंटरफेस के बारे में और काइन मास्टर क्या है। इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि काइन मास्टर पे जब आप जैसे ही प्लस पे क्लिक करके नए प्रोजेक्ट सिलेक्ट करते हो तो ऊपर में बहुत सारे ऑप्शंस आते हैं। उन ऑप्शंस का क्या काम है उसी के बारे में इस पूरी वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। फिर नेक्स्ट वीडियो आएगी तो उसमें मैं मीडिया के बारे में और लेयर के बारे में बताऊंगा। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा ताकि आपको पूरा का पूरा समझ में आ जाए कि काइन मास्टर को जब ओपन करते हैं प्लस वाले आइकन पे क्लिक करके किसी रेशियो को सिलेक्ट करते हैं, उसके बाद जो ऑप्शंस आते हैं उस ऑप्शंस का आखिर रियल में क्या काम है, उस फीचर्स को किस काम में लिया जाता है। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, इसकी बिल्कुल भी मत कीजिएगा। एंड चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट किया हो यार तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लो ताकि और भी आने वाली काइन मास्टर के इंपॉर्टेंट एंड फीचर्स वाली वीडियो आपसे मिस ना हो सके। और हाँ, वीडियो अगर पसंद आती है तो लाइक जरूर करना। अगर वीडियो से रिलेटेड कोई इशू है, कोई फीडबैक है तो हमें नीचे कमेंट में जरूर बताना। हम अपनी वीडियो में इंप्रूव करने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए सीधे काइन मास्टर पे चलते हैं और आपको उसके फीचर्स के बारे में फुल डिटेल्स में बताते हैं। जैसे आप काइन मास्टर एप्लीकेशन ओपन करते हो तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आता है। प्लस वाले आइकन पे क्लिक करने के बाद आपको कुछ रेशियो शो होते हैं। 3 तरह के रेशियो है। एक है आपका जो है ये वर्टिकल मोड है, ये हॉरिजॉन्टल मोड है और ये स्क्वायर मोड है। तो इस तीनों मोड में अगर आप जो भी सिलेक्ट करोगे तो आपका वीडियो जो एक्सपोर्ट होगा तो इसी तरह से एक्सपोर्ट होगा। ठीक है, तो अब चलो अंदर की तरफ चलते हैं और वहाँ पे आपको बताते हैं कि क्या क्या चीज़ आपको देखने को मिलता है। तो बेसिकली हम टिकटॉक पे जो है ये मिडिल वाला वीडियो को सिलेक्ट करते हैं, यानी कि 9 to 16 को, तो इसी को सिलेक्ट कर लेते हैं। तो देखो उसे जैसे ही सिलेक्ट किया मैंने तो यहाँ बहुत सारे हमें फंक्शन देखने को मिल गए। तो सारे फंक्शन का क्या काम है इसी के ऊपर मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले हम कोई एक सा बैकग्राउंड ले लेते हैं, क्योंकि जब तक हम बेस नहीं लेंगे तब तक हमारा कुछ मतलब ये सब जो कुछ ऑप्शन अनहाईलाइट है तो वो हाईलाइट नहीं होगा। तो बेस लेने के लिए मीडिया पे क्लिक करना पड़ता है और किसी भी एक बैकग्राउंड को ले लो, फोटो को ले लो या वीडियो को ले लो, तो ये बेस कहलाता है। क्योंकि जो भी एक्टिविटी आप करोगे, जो भी एडिटिंग होगी, सब इसके ऊपर में होगी। तो ये बेस वीडियो हमारा कहलाता है। और जब तक आप बेस नहीं लोगे तो यहाँ पे जो है ऑप्शन हाईलाइट नहीं होगा। ठीक है, तो जैसा कि अब ऑप्शन हाईलाइट हो चुका है। चलो अब एक एक ऑप्शन की बात करते हैं। तो इस साइड के ऑप्शन से हम शुरू करते हैं। तो ये ऑप्शन क्या कहलाता है? इस ऑप्शन से आप वीडियो के लास्ट में जा सकते हो और फर्स्ट में आ सकते हो। एग्जाम्पल के तौर पे मान लो आपको वीडियो के एकदम लास्ट में जाना और वीडियो करीब आपका 5 मिनट का है, तो आपको ऐसे खिसकाते खिसकाते काफ़ी टाइम लगेगा। ऐसे खिसकाते खिसकाते तो आप क्या करोगे, वीडियो से बाहर कहीं पे क्लिक करोगे तो ये ऑप्शन आपको मिलेगा। इस पर क्लिक करोगे तो आप वीडियो के इस साइड में आ जाओगे, फिर क्लिक करोगे तो सीधे लास्ट में चले जाओगे। तो लास्ट एंड फर्स्ट में जाने के लिए इस ऑप्शन को काम में लिया जाता है। अब इस ऑप्शन का क्या काम है? इस ऑप्शन का काम है कि आप अपने बेस वीडियो के नीचे कौन कौन से लेयर लगाए हो, कितने लेयर लगाए हो, उसे देखने के लिए आप इसे यूज कर सकते हो। तो सबसे पहले हम कुछ लेयर ले लेते हैं नीचे में से, कुछ फोटो ले लेते हैं, कुछ साउंड ले लेते हैं, तब जाके आपको समझ में आएगी। तो लेयर पे क्लिक करते हैं, मीडिया पे क्लिक करके, और चलो एक सा यहाँ पे कुछ मैं फोटो ले लेता हूँ। चलो इसका फोटो ले लिया मैं। उसके बाद एक साउंड को मैं ले लेता हूँ यहाँ से। चलो इस साउंड को भी मैं ले लिया। तो इस तरह से देखो हमारा लेयर हो गया। और मान लो मैं कुछ और ले लेता हूँ, 10-12 कुछ और 5-6 चीज़ ले लेता हूँ। इस तरह से मैं ले लिया और भी 1-2 फोटो ले लेता हूँ। तो इस तरह से देखो कि आपके लेयर कितने हो गए, करीब 4 या 5 लेयर हो गए। यहाँ पे देख सकते हो 4 लेयर हमारा हो गए, लेकिन 2 लेयर आप देखो कि नीचे की तरफ चला गया है। तो आइदर आप हाथ को ऊपर करोगे तो ये आएगा, या आप इस पे क्लिक करोगे तो आप अपने सारे लेयर को देख सकते हो। तो इसी के लिए ये ऑप्शन दिया गया है। चलो यहाँ तक तो ठीक है। अब एक चीज़, एक प्रॉब्लम होती है कई लोगों को। मान लो कि आपने पूरा वीडियो बना लिया। वीडियो एक्सपोर्ट जब हम करते हैं तो कुछ वीडियो में ऐसा हुआ कि आपका साउंड आगे की तरफ घटता हुआ चला जाता है। तो ये क्वेश्चन हमें बहुत सारे लोगों ने किया था कि यार काइन मास्टर से जैसे ही मैं वीडियो एक्सपोर्ट कर लेता हूँ ना, तो मेरा वीडियो का लास्ट में साउंड जो है घट जाता है, पूरा नीचे की तरफ घट जाता है। तो उसे ठीक करने के लिए आपको क्या करना होगा, इस सेटिंग पे क्लिक करना होता है। उसके बाद यहाँ पे एक ऑडियो फेड आउट जो है ये इनेबल रहता है बाय डिफ़ॉल्ट, तो इसे ऑफ कर दोगे। उसके बाद आप अपने वीडियो को एक्सपोर्ट करोगे अगर काइन मास्टर से, तो आपका साउंड नीचे की तरफ नहीं घटेगा। अब इस ऑप्शन के बारे में तो आप जानते होंगे। इस पे जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ से आप जो है शेयर कर सकते हो। शेयर मतलब कि एक्सपोर्ट कर सकते हो अपने मेमोरी कार्ड में, या किसी और प्लेटफॉर्म पे भी शेयर कर सकते हो। तो उसके लिए ऑप्शन है। अब इस ऑप्शन का काम क्या है? एग्जाम्पल के तौर पे मान लो कि आप कुछ एडिट कर रहे हो और गलती से इसे डिलीट कर दिया मैंने, गलत हो गया, मुझसे गलती हो गई, डिलीट हो गया। तो इस पे जैसे ही क्लिक करोगे तो आपने जो भी चीज़ डिलीट की है तो उसे वापस ला सकते हो यहाँ। तो मैं यहाँ देखो मेरा आ गया। मैं सभी को डिलीट कर देता हूँ। मान लो मैं 4, 5, 6 को डिलीट कर दिया।
तो एक साथ अगर सभी को डिलीट किए हो तो सभी आपको वापस मिल जाएंगे, या जो जो एक्टिविटी आपने प्रीवियस में किया था तो वो सभी वापस आ जाएंगे। देखो इस पर एक बार क्लिक किया तो ये आया, दूसरा बार किया तो वो, तीसरा बार किया तो ये, तो हमारा इस तरह से जो है सभी चीज़ आ गया। तो इसके लिए ये रीडो और अंडो के लिए है, ठीक है, यहाँ तक तो ठीक है। अब इस ऑप्शन का काम क्या है, एग्जाम्पल के तौर पे मान लो कि आपका ये वीडियो थोड़ा छोटा नज़र आ रहा है, प्ले करते तो थोड़ा छोटा नज़र आता है आपको, तो आप इस पर क्लिक करोगे तो ये इस साइड में बड़ा हो जाएगा और आपका टोटल एक्टिविटी इधर शो होगा। तो ऐसे क्लिक करके आप बड़ा करके देख सकते हो। इसके लिए ये ऑप्शन है तो इसे छोटा कर देते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं इस साइड के कुछ ऑप्शंस के बारे में। तो जैसा कि इसके बारे में तो आप जानते ही हो, ये एसेट स्टोर का है। इस पर क्लिक करोगे तो आप इसके एसेट स्टोर पे पहुंच जाओगे और वहां से जो है डाउनलोड कर सकते हो जो भी आपको करना है। इस ऑप्शन से आप प्ले कर सकते हो, रिज्यूम कर सकते हो अपने वीडियो को कि आपने क्या क्या किया उसे चेक करने के लिए। इस ऑप्शन का काम क्या होता है कि इससे जो है आप अपने वीडियो के नीचे साउंड लगा सकते हो। जैसे कि मैं इसे लगा लेता हूँ, यहाँ पे प्लस करोगे तो साउंड लगा सकते हो। इस ऑप्शन का काम है। साउंड कैसे लगाते हैं, कैसे कट करना है, कैसे 3D बनाना है, इको कैसा डालना है, ये हमारा नेक्स्ट वीडियो में होगा, ठीक है। मैं सिर्फ अभी इंटरफेस आपको समझा रहा हूँ। चलो अब इसकी बात करते हैं। मीडिया का काम क्या होता है, बेस वीडियो को लाना। यानी कि आप अगर एक बेस वीडियो जैसे कि मेरा ये लिया हुआ है पहले से, अगर फिर से आप मीडिया पे क्लिक करोगे तो इसके इस साइड में आएगा बेस। तो मीडिया पे क्लिक करके हम फिर से किसी अलग बैकग्राउंड को ले लेते हैं, तो देखो कि इस साइड में आ गया, तो ये भी एक तरह से बेस बन गया, ठीक है। तो उसके लिए वो ऑप्शन दिया हुआ है। अब लेयर वाले ऑप्शन के बारे में तो आपको पता ही है कि बेस वीडियो जो आप लोगे तो उसके नीचे लेयर लगाने के लिए, यानी और भी कुछ चीज़ लेने के लिए आपको लेयर पे क्लिक करना होता है। फिर मीडिया पे क्लिक करके आप किसी चीज़ को और इसके नीचे जो है ले सकते हो। जैसे साउंड हो गया, या कोई फ़ोटो हो गया, या कोई वीडियो हो गया। अब एक चीज़ और गाइस की लेयर पे क्लिक करने से हमें कुछ और ऑप्शंस मिलते हैं, जैसे एफएक्स का काम क्या होता है। एफएक्स के थ्रू आप जो है ब्लर कर सकते हो, या कोई ऐसा चीज़ जो आप वीडियो में नहीं दिखाना चाहते एडिटिंग के थ्रू। आप देखते होंगे कि बहुत सारे यूट्यूबर जो है कोई एक्टिविटी करता है तो वहाँ पे उसका मोबाइल नंबर वगैरह डालने का बात आता है, या व्हाट्सएप पे जाता है तो वो नंबर को हाइड करना चाहता है, तो उसके लिए ब्लर कर देता है। उसके लिए क्या करना होता है, लेयर पे क्लिक करके इफेक्ट पे क्लिक करके और यहाँ से बेसिक इफेक्ट करके ये ले लेगा ना जब, तो देखो कि ऐसे इस पर क्लिक करके इस तरह से जो है हाइड करता है। तो ऊपर देखो जो लिखा हुआ है मेरा वो इस तरह से हाइड हो गया। तो इसके लिए तो इसके ऊपर भी एक स्पेशल वीडियो आएगी, टेंशन नहीं लेने का। तो फिर से देखो एक और ऑप्शन आपको मिलता है ओवरले का। तो ओवरले में बहुत सारे ओवरले आपको एसेट स्टोर में मिल जाएंगे, वहाँ से डाउनलोड करना होता है। तो ओवरले से आप बहुत कुछ लगा सकते हो। जैसे कि आप देखते होंगे कि मेरे जो वो मेरा लोगो होता है, चैनल का लोगो, उसके पीछे में इस तरह का आग जलता रहता है। देखो इस तरह का आग जलता रहता है, ये ओवरले ही है। ओवरले से जो है हम उसमें आग लगाते हैं इस तरह से। तो ओवरले में आप बहुत कुछ लगा सकते हो, आग लगा सकते हो, थंडर इफेक्ट लगा सकते हो, बहुत टेक्स्ट जो है, टेक्स्ट से आप जो है कुछ लिख सकते हो अपने वीडियो के ऊपर। तो स्टेटस वीडियो बनाने के लिए या आप किसी चीज़ को इंडिकेट करने के लिए ऐसे टेक्स्ट लिख सकते हो। फिर टेक्स्ट कैसे लगाना है इसके ऊपर भी एक वीडियो आएगी गाइस, इस पे नहीं बता सकता, सिर्फ मैं आपको इंटरफेस समझा रहा हूँ यहाँ पे। फिर लेयर पे एक लास्ट ऑप्शन आपको मिलता है हेड राइटिंग का। हेड राइटिंग से आप क्या कर सकते हो कि एडिटिंग के समय आप किसी चीज़ को इंडिकेट कर सकते हो यहाँ से। तो यहाँ बहुत सारे ऑप्शंस आपको मिलते हैं, जैसे कि मेरे वीडियो में अक्सर देखते होंगे कि इस तरह से तीर जो है, तीर निकलता है इस तरह से, मैं इंडिकेट करने के लिए यूज करता हूँ तीरों का, ऐसे एरो का, तो उसके लिए है। तो इसके ऊपर भी एक स्पेशल वीडियो आएगी। फिलहाल इंटरफेस के लिए मैं बताया, तो यहाँ का टोटल इंटरफेस मैंने आपको समझा दिया। फिर एक और आपको मिलता है वॉइस का। तो यहाँ पे क्या होता है कि आप अपने वॉइस को रिकॉर्डिंग के समय भी रिकॉर्ड कर सकते हो। यानी कोई चीज़ बताने के लिए, मान लो कि आप वीडियो जब शूट कर रहे तब भूल गए, तो आप यहाँ से भी जो है वॉइस पे क्लिक करके स्टार्ट कर दोगे, तो आप जो भी बोलोगे यहाँ रिकॉर्डिंग होता रहेगा आपके वीडियो के नीचे में, और स्टॉप कर दोगे तो इतना आपका रिकॉर्ड हो गया, तो इसे डिलीट कर देते हैं। तो इस तरह से जो है आप यहाँ से रिकॉर्ड कर सकते हो। चलो एक ऑप्शन आपको और मिलता है यहाँ पे बीच में, ये कैमरा का आइकन है। तो इस पे जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको कैमरा और कैमकॉर्डर वीडियो का ऑप्शन मिलता है। तो इससे आप वीडियो शूट करके कैमरा करके फिर यहाँ पे बेस में लेके एडिट कर सकते हो। तो इसके लिए है। अब इस ऑप्शन की बात करते हैं, तो ये है आपका काइनमास्टर से बाहर निकलने के लिए, यानी कि एग्जिट वे है। इस पे जैसे ही क्लिक करोगे तो आप जो है यहाँ पे पहुंच जाओगे। ठीक है, सो गाइस यही थी आज की वीडियो। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो एक लाइक जरूर कीजिएगा। आपको वीडियो कैसा लगता है हमारा, हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा ताकि यार मुझे एनर्जी मिल सके नेक्स्ट वीडियो बनाने की, क्योंकि बहुत मोटिवेट मिलती है अगर वीडियो पे लाइक्स आते हैं तो। और गाइस अगर आपने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज यार कर लो, एंड बेल आइकन भी प्रेस कर लेना, और ज्यादा से ज्यादा
लोगों तक इस वीडियो को शेयर करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, ताकि वो भी काइन मास्टर की सीरीज वाली वीडियो को देखकर काइन मास्टर से एडिट करना सीख सके। क्योंकि यार अगर इन फ्यूचर कोई यूट्यूबर बनना चाहता है या टिकटॉक पे वीडियो बनाना चाहता है या कोई भी प्रोजेक्ट की वीडियो, तो काइन मास्टर बहुत ही हेल्पफुल होगा मोबाइल में यूज करने के लिए। तो दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना। तो गाइस फिर मिलते हैं काइन मास्टर की नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, अपना ख्याल रखिए, हंसते मुस्कुराते रहिए। थैंक्स फॉर